दोस्तों मोबाइल वाला बॉस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, यदि दोस्तों आप एक एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं और दोस्तों आपके एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ दोस्तों बहुत कम हो चुकी है, तो दोस्तों आज आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना है। दोस्तों जब आप एक न्यू फ़ोन को परचेस करते हैं, ख़रीदते हैं, तो दोस्तों कुछ टाइम तक तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो स्पीकर की आवाज़ है ना, वो दोस्तों बिल्कुल आपको साफ सुनाई देती है। जब दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन से किसी से बात करते हैं कॉल पर, तो दोस्तों कुछ टाइम तक तो आपकी आवाज़ है या दोस्तों उसकी आवाज़ आपको बिल्कुल साफ सुनाई देती है। या दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन से MP3 सॉन्ग सुनते हैं, ठीक है, जब भी दोस्तों आपको कुछ टाइम तक तो आवाज़ बिल्कुल क्लीन आती है। लेकिन दोस्तों कुछ टाइम के बाद जो आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ है ना, यदि दोस्तों बहुत कम हो चुकी है, दोस्तों जब आप अब किसी से कॉल पर बात करते हैं, MP3 सॉन्ग सुनते हैं और आपको आवाज़ बहुत कम आने लगी है, तो दोस्तों आज आपको मैं एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा ना, यदि दोस्तों आप इस सेटिंग्स को अपने किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के अंदर दोस्तों इस्तेमाल करेंगे, तो दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ को 500 गुना तक बढ़ा सकते हैं। फिर दोस्तों आपको अपने स्पीकर को भी चेंज नहीं कराना है, ठीक है। किसी दुकान पर जाकर यदि आप सोच रहे हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को चेंज कराना चाहते हैं कि बाद में मेरे मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ ठीक हो जाए, लेकिन दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है। आपको अपने एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के अंदर सिर्फ जो मैं सेटिंग बताऊंगा वो सेटिंग करनी है और आप अपने स्पीकर की आवाज़ को 500 गुना तक बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप भी जानना चाहते हैं सेटिंग्स के बारे में, तो आज की इस वीडियो को ध्यान से देखना। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, तो उससे पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और दोस्तों एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर कर देना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ को 500 गुना तक बढ़ा सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको सिर्फ अपने प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। दोस्तों उस एप्लीकेशन का नाम है वॉल्यूम बूस्टर। आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है, ठीक है, और दोस्तों आपको यहाँ पर एक एप्लीकेशन डाल देनी है वॉल्यूम बूस्टर, ठीक है। उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको दोस्तों ये इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। दोस्तों चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का मोबाइल फ़ोन हो, ये ट्रिक सभी कंपनी के मोबाइल फ़ोन के अंदर आप दोस्तों काम करने वाली है और आपकी स्पीकर की आवाज़ बिल्कुल तेज़ होने वाली है, ठीक है। तो आपको इस एप्लीकेशन को इस तरीके से डाउनलोड करना है, परमिशन देनी है, यहाँ पर सेटिंग को ओपन करना है, इस तरीके से सेटिंग पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर जितना भी आप इसको बूस्ट करना चाहते हैं, आपको जितनी भी आप आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं ना, तो आपको दोस्तों क्या काम करना है, आपको 70% पर आपको कर लेना है, ठीक है। इसको आपको यहाँ पर ओके करके अब दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आप यहाँ पर देख सकते हो बूस्ट, ठीक है। आपको दोस्तों इस तरीके से यहाँ से आप जितनी भी आवाज़ बढ़ाना चाहते हैं ना, उसी हिसाब से आपको यहाँ पर दोस्तों बूस्ट करना है। अब दोस्तों इतना काम करने के बाद अब जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन से कोई भी MP3 सॉन्ग सुनेंगे, कॉल पर बात करेंगे ना, तो दोस्तों आपकी जो आवाज़ है बिल्कुल पहले से तेज़ आएगी। जैसे आप न्यू फ़ोन में दोस्तों आपकी आवाज़ पहले आ रही थी, इस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों यदि आप भी सेटिंग को करेंगे, तो आप भी अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ को 500 गुना तक बढ़ा सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो से कुछ भी नया सीखने को मिला है, तो वीडियो को प्यारा सा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर करना। तो चलिए दोस्तों आपका दिन शुभ हो।